हैदराबाद डूब रहा है। हुसैन सागर अब विशाल समुद्र। चार मीनार का निचला हिस्सा पानी में पुल टूटा, कारें तैर रही हैं। देखिए इस लड़की को बारिश में भीगता, रेस्क्यू जवान की ओर बढ़ते हाथ, पानी लगातार बढ़ रहा। अब भयावह दृश्य, हेलीकॉप्टर से रस्सी पर उतरते कमांडो, प्रोपेलर से उड़ता पानी, पूरा इलाका डूबा, रात का अंधेरा, टॉर्च की रोशनी में डूबती गाड़ियां, रेस्क्यू टीम की भागदौड़ और फिर बिजली की चमक में टूटे पुल का सच। ये हैदराबाद की सबसे भयानक आपदा।